बंदा है मेरे पास। अरे यार पूरा अरे यार गए। क्या कितना बंदा था? पूरा स्क्वाड था। और सब तो अलग अलग दिख रहा है। हम लोग को अलग Enemies ahead! गाड़ी में गया। Follow me. Enemies ahead! अरे भाई आराम से मैंने गलत गाड़ी रोक दिया। आराम से और डरे क्या? अरे यार बम फेंक दो भाई दोनों साइड से अलग अलग। एक नंबर तुम उस साइड से फेंको जो इस साइड से फेंकेगा। नीचे आ गए होंगे भाई वो। एक लॉक हो गया भाई, अंदर पहुंच जाओ, दोनों पहुंचो भाई अंदर साथ। एक नंबर अंदर गया है भाई, 2 नंबर बाहर फेंका है बम, अंदर पहुंचे तो। हाँ हाँ हाँ। Enemies ahead!